राइडर वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 सबसे सुंदर और सुशील सुपर बाइक के बारे में जो बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। नंबर 5 पर आ रही है होंडा की तरफ से होंडा सीवियर 1000 RRR। इसका एक शोरूम प्राइस है 23.75 लाख रुपीज। नंबर 4 पर हमारी सबकी प्यारी कावासाकी Z900। इसका एक शोरूम प्राइस है 9 लाख रुपीज। खैर, नंबर 3 पर आ रही है डुकाटी पैनागिल V4 जिसका एक शोरूम प्राइस है 26.49 लाख रुपीज। नंबर 2 पर सबके दिलों पर राज करती है BMW S1000 RR जिसका एक शोरूम प्राइस है 19.25 लाख रुपीज। गेस करो नंबर 1 पर कौन हो सकता है? वन एंड ओनली कावासाकी निंजा ZX10R जिसका एक शोरूम प्राइस है 16 लाख रुपीज।